अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन कसीरन। भाईजान नमाज के दौरान छींक आने पे आपने कुछ पढ़ा है क्या? ऐसा नमाज के दौरान ऐसा करना दुरुस्त है? जी भाईजान, ऐसा करना दुरुस्त है। रिफा बिन राफी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैंने नबी अलैहिस्सलाम के साथ नमाज पढ़ी तो मुझे छींक आई, तो मैंने ये कलिमात कहे, अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीही मुबारकन अलैहि कमा युहिब्बु रब्बुना। नमाज के बाद नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये कलिमात किसने कहे? तो तीसरी दफ़ा पूछने पर मैंने कहा, अल्लाह के नबी मैंने कहे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, 30 से ज़ायद फरिश्ते इस पर झपटे कि इसे कौन लेकर आसमान पर चढ़े। तो प्यारी भाई, दौरान नमाज अगर छींक आई तो ऐसा करना जायज़ है। अस्सलाम वालेकुम।